मैं आपको बता दूं कि प्लेन के इंजन का पंखा वो सिर्फ घूमता नहीं बल्कि तबाही लाता है, क्योंकि अगर आप 20 मीटर दूर भी खड़े हैं तो भी ये इंजन आपको ऐसे खींच सकता है जैसे चुंबक लोहे को। एक जेट इंजन की ताकत होती है 1 लाख हॉर्स पावर से भी ज्यादा, यानी कि 100 स्पोर्ट्स कारें भी मिल जाए फिर भी इतनी ताकत नहीं बना सकती। आपके घर का पंखा घूमता है 1200 आरपीएम पर, लेकिन ये टरबाइन घूमता है 20,000 आरपीएम के स्पीड पर। इतनी तेज की नजर भी न हटे। अगर आप इस इंजन के 15 से 20 मीटर के दायरे में आ गए तो आपकी टोपी, बैग, यहाँ तक कि आप खुद भी अंदर घिस सकते हैं। अगर कोई पक्षी या कोई चीज इंजन में चली जाए तो इंजन फेल हो सकता है और फ्लाइट क्रैश के कगार पर आ सकती है। इसलिए एयरपोर्ट पर एक एक कदम की निगरानी होती है।